वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी बज रहे हैं 11:30 और ये देखिए मेरी छोटी बहन फर्स्ट व्लॉग में आई है, नहीं थर्ड व्लॉग में आई है, क्या बोल रहा हूँ। और क्या नाम है? जानवी। क्या जानवी? अच्छा। और कितने साल के हो? 6। तो गाइस क्यूट है ना। तो अभी हमने ब्रेकफास्ट में खाया था कॉर्नफ्लेक्स। देखो मुझसे ज़्यादा पता है इसको। गाइस अभी लगने वाली है मेरी ऑनलाइन क्लासेस, तो मैं उसके बाद आपको मिलता हूँ। गाइस ये देखिए मेरी बहन ने बनाया है। ये एक तरह की मैग्नेटिक बॉल्स होती हैं। तोड़ मत देना, ये इतनी छठी टूट जाती है ऐसे। और मैं आपको इससे खेल के भी दिखाऊंगा। और एक आर्ट की भी ड्राइंग आएगी, वो मैं बनाऊंगा गणेश जी। तो फिर कल या परसों तो आ ही जाएगी। कल आपको मैं दिखा दूंगी इससे खेल के, और ये बनाना भी सिखा दूंगी। हाँ चलो ठीक है। तो गाइस मैं आपको वो मैग्नेटिक बॉल्स अभी खेल के दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी जानवी का मन नहीं है। वैसे तो वो कह रही है कि कल दिखा दें, पर मैंने कहा कि जैसे उसने दिखाया था वो कल दिखा देगी, और मैं आपको खेल के दिखा देता हूँ एक बार। और गाइस ये कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बाय।